तो ये व्हाट्सएप नहीं गाइस के साथ चलो मेरा नाम मेरे शब्द देखो मेरी यूट्यूब चैनल CMS का मैकेनिक सिमुलेटर। तो ये देखो मैंने एक गाड़ी को पेंट और उसके टायर बदले हैं। पूरा गाड़ी जैसी है कोई। तो इसका इंजन में बहुत कुछ है जंक, बहुत पार्ट मिसिंग है। तो पहले हमको इसके लिए सब निकलना पड़ेगा। मैंने पार्ट भी खरीद लिए है इसके साथ। जंक यार्ड में जाने के लिए तो ये तो देखो 26% साढ़े 5 नहीं तो आप क्या टॉक है। अभी भी गिर सकता है। क्या टटी गेम है, क्या टटी गेम है, क्या टटी गेम है, टटी गेम है यार। जल्दी काम करना पड़ेगा गाइस, बहुत कुछ लगाना है। तो गाइस
मैं आपको बोलता नहीं हूँ कि सब्सक्राइब करो मेरी चैनल को, तो आप नहीं करते यार। गाइस सब्सक्राइब करो ना मेरी चैनल को यार, हमारे सब्सक्राइबर ही नहीं बढ़ रहे। प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल यूट्यूब। और मैं इस वीडियो पे लाइक रखता हूँ कितना रखो, 50 लाख। इतना तो बहुत हो गया पैसा, 10। ठीक है मैं रखता हूँ कमेंट करना इस की अगली सीरीज, ये सीरीज कंप्लीट करूँ तो मैं, ये मेरी हैक है गाइस, मैंने हैक कराई है, मैंने हैक कराई है। आई एम हैकर। चलना भाई जल्दी यार। मेरे को पता चला कि मेरा उस भी खाली करते रहना चाहिए। ये लगा देते हैं ना, ये बड़ी सी पाइप भी लगा देते हैं। ये साइकिल में भी डालना यार, ये गेम कितनी अच्छी है। वायर भी डाल लो, वायर वायर भी डाल लो ना, अभी तो बहुत कुछ करना है इसमें। अरे नहीं लेना मेरे को क्या ओपन भाई, इतना तो पूरा हुआ, इसका तो सब करना चाहिए। गाइस तो मैं इसकी टेस्ट में मिलता हूँ आपको डायरेक्ट, क्योंकि इसमें तो बहुत देर लगने वाली है। तो गाइस मैंने कार रिपेयर कर ली है। सो अब इसको एक बार शेयर में देखते हैं कितने 52 बेहद। इस इतने में कौन बेटा, पहले इसकी टेस्ट नहीं लेंगे हम यार। बड़े क्या घर बना रहा है तू, सीखना है तो मेरे से सीखना है। ये की पट्टी बना रहा है बड़ी, सीखना है तो मेरे से सीख। माइनक्राफ्ट ब्लॉकक्राफ्ट 2021 यहाँ पे माइनक्राफ्ट की कितनी कॉपी। इसका पिकअप देखते हैं यार, अच्छा होना चाहिए, बहुत अच्छा है गाइस इसका। बाकी सब करके तो बहुत अच्छा पिकअप है। मस्टैंग का तो आप बोलना ही मत, बाकी मस्टैंग इसमें फेवरेट पे 2 सेकंड में कितनी पहुंच जाती है वो तो मेरे को ही पता है, मैं आपको बताऊंगा। इसका थोड़ा हैंडलिंग लंबी है ना, इसलिए हैंडलिंग नहीं अच्छी, और ड्रिफ्ट भी ज़्यादा मार ही लेती है। अच्छी है क्यों ये तो क्या जल स्पीड में चलाने का फ़ायदा है गाड़ी हो। ये इतनी अच्छी है ना कि इसको मैं अभी बेचने वाला हूँ, जिसको चाहिए देखा। ड्रिफ्ट भी कितनी घटिया थी। ये थोड़े बम्प में थोड़ा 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 वो मार खा जाती है, तो थोड़ी स्पीड में थी ना। तो बाकी इसको यहाँ रुक देते हैं। सिरो